मेरे चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। थैंक यू। हे हाय माय यूट्यूब फैमिली, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। तो ये देखिए यहाँ पर मॉर्निंग का टाइम है और राज ने आज लाए हैं रेबिट। तो ये दो है और हमारे यहाँ पर हमारे जो पड़ोसी हैं उन्होंने दिए हैं ये। तो बस उनको अभी मैं थोड़ा सा ये जो इससे निकलेंगे ना ये मकई के वगैरह वो खिला दूँगी। तो सब्ज़ी वगैरह लेके आ गए हैं मेरे हस्बैंड ने। तो मैं देख रही थी कि क्या क्या लाए हैं। तो यहाँ पर ना फ्लावर वगैरह लाए हैं और ये जो फ्लावर की ये डंठल निकलती है ना, ये भी रैबिट को बहुत ज़्यादा पसंद होती है। तो यहाँ पर केले दिख रहे होंगे आपको, तो वो केले बहुत ही ज़्यादा पक गए थे। मैंने सोचा अपने हेयर में लगा लूँगी। तो उस पर ना वो छोटे छोटे जो बारीक बारीक से मच्छर आते हैं ना, वो ज़्यादा ही हो रहे थे, तो मैंने उनको थोड़ा सा ढक दिया है। और खाने के मतलब लायक तो नहीं है अभी, पर हेयर में लगाने के काबिल तो हो ही चुके हैं। तो यहाँ पर मैं अपने किचन में बैठी हूँ और ये जो मकई है ना उनको मैं अच्छे से साफ़ कर लूँगी, क्योंकि फिर ना एक ही दफ़ा सारा जो कचरा है वो निकल जाएगा, घर फिर दोबारा से गंदा नहीं होगा इस वजह से। तो यहाँ पर मैं अभी सब क्लीन कर ले रही हूँ और खाना वगैरह मेरा अभी बनाना बाकी है। तो मैं सोच रही हूँ क्या बनाऊँ। तो देखेंगे, अभी तो कुछ डिसाइड नहीं करा है। और हमारे घर में खाने वालों का ना बहुत ही ज़्यादा चोचले होते हैं। मतलब मैं अलग, मेरा अलग होता है, मेरे बच्चों का अलग होता है, हस्बैंड का अलग। तो ऐसे चोचले हो जाते हैं हमारे घर में, क्योंकि सभी की पसंद जो है ना वो अलग अलग है। सभी को एक सब्ज़ी तो पसंद ही नहीं, कोई ऐसी सब्ज़ी नहीं जो सभी को पसंद आती हो। तो बस यहाँ पर मैं मकई छील रही थी और मकई हमारे घर में इतनी ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा ही क्वांटिटी में ला के रखे हैं। राज खुशी को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है मकई। तो मुझे भी पसंद है, पर मुझे इतने मतलब इंटरेस्ट से नहीं खाती हूँ मैं, बस कभी कभार खा लिया तो खा लिया। पर मेरे बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है। और यहाँ पर उन्होंने अदरक वगैरह लाए हैं और ये देखिए ये कल की नहीं, सॉरी 4-5 दिन पहले मिर्ची लाए थे ना, तो वो ख़राब हो गई। तो मैंने सोचा इनको ना मैं फेंक देती हूँ और उसमें से थोड़ी सी जो अच्छी अच्छी है वो निकाल के रख दूँगी, क्योंकि अभी भी उन्होंने मिर्चियाँ लाए थे। तो ये मिर्ची रखने का कोई मतलब ही नहीं है, अगर इनको रखूँगी तो वो वाली सड़ जाएगी। इस वजह से मैंने ना इसमें से जो हरी हरी थी वही निकाल ली और बाकी की जो है ना मैंने फेंक दी थी, क्योंकि वो गंदी सी मतलब उसमें से स्मेल भी आ रही थी। एक मिर्ची अगर सड़ जाए ना तो उसकी वजह से गंदी स्मेल आती है ना, तो इस वजह से मैं ना चुन चुन के अच्छी निकाल ली है और बस बाकी की मैं जाने दूँगी, फेंक दूँगी। तो अभी मैं ये सारी चीज़ें जो है रख दूँगी और उसके बाद ये जो कचरा गिरा है सब्जियां चुनने के बाद, आप देख ही सकते हो। तो यहाँ पर मैं तो तुरंत ही झाड़ू लगा लूँगी, क्योंकि फिर ना मक्खियाँ इससे ज़्यादा हो जाती है घर में, और मक्खियाँ हो जाए तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। और घर अगर साफ़ सुथरा होना तो हमें भी अच्छा लगता है और प्रसन्न भी लगता है ना। तो इस वजह से मैं तुरंत ही झाड़ू निकाल लेती हूँ। और मेरा ये पूरा घर तो क्लीन था, पर बस किचन में मैं यहाँ पर बैठी थी ना, तो इतनी ही जगह मैंने क्लीन करी है। और आज है 18 तारीख, और 18 तारीख के दिन मुझे मतलब मीशो पर मैंने ऑर्डर करा है। तो 18 तारीख के दिन ही मेरा जो पार्सल है ना वो आने वाला है आज। तो देखेंगे, अभी मैंने कुछ तो मंगाया है। तो ये देखिए पार्सल आ गया है, रिसीव हो गया है, मुझे मीशो से मंगवाया है मैंने। और मीशो ऐप ऐसी ऐप है ना जो कि हमारे लिए मतलब बहुत ही हेल्पफुल है वो ऐप। और उस पर ना शिपिंग चार्ज भी नहीं लगता है, जितना मतलब प्राइस होगा ना उतना ही प्राइस बस। तो और जो प्रोडक्ट है ना उसकी क्वालिटी भी अच्छी होती है। और मतलब जिस दिन उन्होंने लिखा होता है कि इस दिन मिल जाएगा, बस उसी दिन मिल जाती है। तो ये 18 तारीख के दिन मुझे रिसीव हो गया था, मुझे मैसेज आया था ईमेल कि आपको 18 तारीख के दिन आपका ऑर्डर जो है रिसीव हो जाएगा। तो हम यहाँ पर लगा के देख रहे थे कि इसे कैसे लगाते हैं। तो मैंने ट्राईपॉड ऑर्डर करा था, छोटा सा मिनी ट्राईपॉड है ये। तो ये मुझे 265 रुपये में मिला है, मतलब कि रिसीव हुआ है। तो आप देख सकते हो कितना अच्छा है। और इसकी जो ये फाइबर का है, प्लास्टिक का, तो इसकी जो क्वालिटी है ना वो भी अच्छी है। तो मुझे काफ़ी पसंद आया और मैंने ख़ास करके इसे किचन पर रखने के लिए ही मंगवाया है।
तो अभी जो मैं शूट कर रही हूँ ना वो किचन पर रख के उसी ट्राईपॉड से कर रही हूँ, क्योंकि वो रिंग लाइट वगैरह इतना बड़ा लाओ, यहाँ रखो वहाँ रखो, ये इजीली किसी भी छोटी सी जगह में आ जाता है, क्योंकि उसका जो स्टैंड है ना वो बहुत ही छोटा है। तो मैं ये जो डब्बा पड़ा हुआ है ना इस पर भी रख दिया था, मैंने ट्राई करके देखा। तो यहाँ पर अभी मैं कट कर रही हूँ दौड़ के, तुरई बोलते हैं ना, तुरई वो, और मूंगफली मैंने रख दी है भुनने के लिए। एक तरफ दूध उबल रहा है तो पहले दूध का बंद कर देंगे, क्योंकि दूध अभी उबलने में है। और मैंने दरवाज़ा भी बंद कर दिया, क्योंकि ये ना बिल्ली परेशान कर देती है। और मैं मूंगफली को अच्छे से, इसका जो ऊपर का कवर है ये निकाल के फिर मैं बाहर जाऊंगी ना, इस वजह से मैंने दरवाज़ा पहले ही बंद कर दिया, क्योंकि फिर बाद में ध्यान नहीं रहता है, याद नहीं रहता है, इस वजह से। तो मूंगफली डाल के बनाते हैं हम तुरई की सब्ज़ी, बहुत मस्त लगती है। और मेरे हस्बैंड को ना ग्रेवी वाली सब्ज़ी ही अच्छी लगती, सूखी सूखी सब्जियां उनको मतलब अच्छी नहीं लगती, पेट नहीं भरता। अच्छी तो सभी सब्ज़ी लगती है, पर उनका पेट जो है ना वो भरता नहीं है सूखी सब्जियों से। तो बस यहाँ पर अभी मेरा काम चालू है। तो यहाँ पर मैंने सब्ज़ी बना ली है, और मेरे हस्बैंड को ना ग्रेवी वाली सब्ज़ी पसंद आती है, इस वजह से ग्रेवी ज़्यादा बनती है। और हमारे लिए, मुझे ये पसंद नहीं है, तो इस वजह से मैं अभी बनाऊंगी हमारे लिए भिंडी। तो इसे काटूंगी अभी, और ये डो लगा दिया है मैंने रोटियों का। तो पहले मैं भिंडी काट लेती हूँ, तब तक ये सेट हो जाएगा, है ना। हे हाय माय यूट्यूब फैमिली, वेरी वेरी गुड आफ्टरनून, या तो फिर गुड इवनिंग। शाम का टाइम है, 6 बजे है अभी, गुड इवनिंग ही बोल सकते हैं। तो काफ़ी देर से मैं ना ब्लाउज स्टिच कर रही थी। ये देखिए, ये वाला ब्लाउज जो है मैं स्टिच कर रही हूँ। ये देखिए, आपको दिखा देती हूँ। और ब्लाउज स्टिच करते करते मुझे ना हिचकियाँ आने शुरू हो गई, तो मैंने सोचा वीडियो बना लेते हैं, तो मैं बैठ गई वीडियो बनाने। वैसे मैं ब्लाउज स्टिच करते करते ही वीडियो बनाने वाली हूँ, और आप लोगों के साथ में आप लोगों के साथ गप्पे लड़ाने वाली हूँ ब्लाउज स्टिच करते करते। तो काफी टाइम से तुमचे ट्रायपॉड तो खूप अच्छा नहीं। काफी देर से आ रही थी हिचकियाँ, और अभी देखिए बंद हो गई, मतलब बंद नहीं हुई पर थोड़ी कम हो गई। तो बहुत जोर जोर से हिचकियाँ आ रही। और मेरे हस्बैंड ना वो बोल रहे थे मेरी बेटी को कि इसको पानी पिलाओ, ये इतनी जोर से गुचुक गुचुक कर रही है। मुझे बहुत हंसी आई, और मैं थोड़ी सी रेडी होने गई, क्योंकि ना मैं इतनी गंदी थी, मतलब मैंने फेस वॉश भी नहीं करा था और हेयर कॉम भी नहीं करे थे। और ट्राईपॉड पार्सल ना रहे। दाखो रस रॅबिट दाखो, इकडे दाखो, एक कदम माझ्याकडे ते बघ, ते उडून चाललं। ये देखिए हमारे नए मेहमान, ये देखिए, ये है हमारे नए मेहमान। आओ आओ, ये ना ये काटते नहीं है, पर इनके जो पाँव के नाखून है ना वो बहुत तेज लगते हैं। चुकू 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 गोटी उडून से दीदी गेली। तो हिचकियाँ तो बहुत आ रही थी, पर ना आज हमारे यहाँ पर गणपति बप्पा का विसर्जन कर रहे थे, मतलब कि जो बड़े बड़े गणपति हैं उनका। तो बहुत ही ज़ोरों शोरों से डीजे का साउंड जो है ना वो सुनाई दे रहा था। तो मैं अगर वीडियो भी बनाती तो कॉपीराइट का झंझट हो जाता, इस वजह से मैंने जो है ना
वो बंद कर दिया वीडियो बनाना। तो बस यहाँ पर हमारे रैबिट देखिए। और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर से करना और शेयर भी करना। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।